कोठी पर बुलडोजर चल रहा है। इसके मालिक हाजी शहजाद अली ने उपद्रवी भीड़ के साथ मिलकर बुधवार को छतरपुर में सिटी कोतवाली थाने पर हमला किया था। हाजी शहजाद अली और उसके साथ आए उपद्रवियों ने जमकर उत्पात मचाया था। उपद्रवियों ने थाने को घेरकर पथराव किया था, जिसमें कई पुलिस वाले घायल हो गए थे। इस उपद्रव के बाद मध्य प्रदेश की मोहन सरकार ने उपद्रव करने वालों पर सख्त एक्शन लिया है। 50 लोगों पर नामजद और 200 अज्ञात लोगों पर मामला दर्ज किया। और नगीना सांसद ने कांग्रेस नेता के घर पर बुलडोजर की कार्रवाई का वीडियो शेयर करते हुए कहा कि मध्य प्रदेश की सरकार ने जिस तरह से हाजी शहजाद के घर की एक एक ईंट को नष्ट कर दिया, उससे उनकी शपथ का एक एक शब्द नष्ट हो गया है, जो कसम उन्होंने प्रदेश का मुख्यमंत्री बनते समय खाई।